आज हम आलू और बैंगन का चोखा बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने 3 बैंगन भून लिए हैं, 2 टमाटर, 1 प्याज काट लिए, 4-5 हरी मिर्च और आधी किलो आलू उबाल लिए हैं। अब इसे हम मिला लेंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और आधा नींबू का रस डालेंगे। आपके पास अगर हरा धनिया हो तो आप उसमें हरा धनिया भी डाल सकते हैं। मुझे धनिया अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने धनिया नहीं डाला है। अब ये चोखा हमारा तैयार हो गया है सर्व करने के लिए। आप इसे लिट्टी, पराठे, रोटी के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। अब हम अपनी अगली वीडियो में मिलेंगे।